जब ये आदमी मछली का पेट साफ कर रहा था तो मछली के पेट से सोने का हार निकलता है। आदमी सोचता है अगर ये हार असली हुआ तो मैं पैसे वाला हो जाऊंगा। तभी लड़के का मालिक आ जाता है और पूछता है काम कैसा चल रहा है। लड़का बोला काम तो ठीक चल रहा है लेकिन मुझे 1 घंटे की छुट्टी दे दो। फिर लड़का बहाना बना के सुनार की दुकान पर आ जाता है। सुनार को हार दिखाता तो सुनार बोला हार तो असली में, तुम्हें इसके 2 लाख रुपया दूंगा। लड़का रुपया ले लेता है। आगे लड़के के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले राम का नाम लेके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि लड़के के पापा बीमार थे इसलिए ऊपर वाले से मदद मांगी थी।